नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का गवर्नमेंट जॉब से के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आर की परीक्षा लगभग अपनी समाप्ति पर है। एक दिन की परीक्षा और बची है ARO की। तो ARO का जो शेड्यूल है वो समाप्त हो जाएगा 20 दिसंबर को। कल जब परीक्षा हो जाएगी उसके बाद कंप्यूटर असिस्टेंट की परीक्षा, फिर ARO हिंदी और वगैरह APS वगैरह की परीक्षाएं होंगी। अब टाइपिंग को लेकर कई सारे यूट्यूबर्स और कई सारे महारथियों और महानुभावों द्वारा ये एक फैलाया जा रहा है कि जो टाइप करने में 100% का आ रहा है कि 98% हो रहा है या 95% हो रहा है, तो वो उनके द्वारा यह बताया जा रहा है कि जिनका 100% टाइप नहीं किया गया है तो वो फेल। तो इस पर कई सारे लोगों ने ईमेल भेजकर क्वेरी की कि सर क्या ऐसा है, क्या हम फेल हैं। कई सारे लोगों ने मुझसे टेलीग्राम पे पूछा है, व्हाट्सएप पे पूछा, फेसबुक पे पूछा, मेल कई सारे लोगों के इसी चक्कर में आ रहे हैं। तो मुझे लगा कि वीडियो बना के समझाना ये ज़रूरी है। वैसे मैंने अपने जो पुराने वीडियो टाइपिंग वाले बनाए थे उसमें इन चीज़ों का जिक्र किया था कि कैसे टाइप होगा और कैसे मार्क्स मिलेंगे और कौन पास होगा कौन फेल होगा, ये बताया था। और अगर आपको कोई नहीं भी बता रहा है, मैं हूँ चाहे, देखिए मैं यूट्यूबर तो हूँ नहीं, मैं तो आपको सिर्फ वही जानकारी दूंगा जो एडवर्टीज़मेंट, ऑफिशियल एडवर्टीज़मेंट होता है जो हाई कोर्ट की वेबसाइट से डाउनलोड होता है। ठीक है ना, मैं किसी दूसरी वेबसाइट से कुछ देख के बताऊंगा ना कुछ, और ना ही मैं यूट्यूबर हूँ। तो मैं वही बताऊंगा और मैंने पहले भी वही बताया था जो एग्ज़ाम में होना था, जो एडवर्टीज़मेंट में लिखा होता है होता वही है जो एडवर्टीज़मेंट में एक एक लाइन लिखी होती है। लेकिन बस शर्त ये होती है कि एडवर्टीज़मेंट आप पढ़ो। अगर आप एडवर्टीज़मेंट पढ़ोगे नहीं और दूसरों के भरोसे ही रहोगे कि यूट्यूब पे ये बताया, फलाने चैनल ने ये बताया, तो आप हमेशा कन्फ्यूज़न में ही रहेंगे। तो चलिए अब वो कन्फ्यूज़न दूर कर देते हैं आप लोगों का। सबसे पहले तो आप इसको देखिए, जो एडवर्टीज़मेंट से मैंने ये जो स्क्रीनशॉट लिया है, ये कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट के बारे में। अगर आप इसको पूरा पढ़ लेते तो आपको ना मेरी ज़रूरत होती ना ही अन्य यूट्यूबर्स की। मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं बार बार स्पेसिफाई कर दूँ। मैं आपको वही बताऊँगा जो एडवर्टीज़मेंट में लिखा हुआ है। ठीक है। अब कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट के बारे में सबसे पहली लाइन जो ये कह रहा है वो ये कह रहा है कि मार्क्स टू बी डिडक्टेड। कितने मार्क्स एक गलती पे कटेंगे, कितने मार्क्स एक गलती पे कटने हैं। अगर आपने एक गलती की है तो आपके कटेंगे 0.1 मार्क्स। एक गलती कौन सी मानी जाएगी? अगर आपने अभय लिखा हुआ है, ए कैपिटल में था, आपने स्मॉल कर दिया तो आपकी एक गलती हो गई। कॉमा लगा था, आपने फुल स्टॉप लगा दिया, एक गलती हो गई। एक दा, एक स्पेस था, लॉयन था, अगर आपने दा लॉयन बिना स्पेस दिए लिख दिया, एक गलती हो गई। ठीक है। तो इन एक गलती पे कितना कटेगा? ये 0.1 नंबर। एक गलती पे आपके कटेंगे 0.1। ठीक, ये हो गया। अब दूसरा पॉइंट देखिए, लेफ्ट आउट वर्ड्स एंड स्पेलिंग मिस्टेक्स शैल बी ट्रीटेड एज फुल एरर। कोई शब्द जो आप छोड़ देंगे, ठीक है, अभय है, आपने ABHAY की जगह ABHY लिखा, ए छोड़ दिया, तो आपका ये लेफ्ट आउट वर्ड हो गया, उसमें आपके 0.1 कटेंगे। लेकिन अगर आपने पूरा अभय नहीं लिखा, पूरा ही नहीं लिखा, ABHAY पूरा ही नहीं लिखा, तो आपके फुल मिस्टेक कट जाएगा, आपका एक नंबर कट जाएगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं जो मैं कह रहा हूँ? अगर आपने पूरा एक वर्ड मतलब दा लिखा है, अगर ये आपने पूरा छोड़ दिया, स्किप कर दिया, द लॉयन था, आपने दा लिखा ही नहीं, सीधा लॉयन से शुरू कर दिया, तो आपके कितने कटेंगे? एक नंबर। और दा लिखने में अगर आपने ऐसे लिख दिया, लिखना ऐसे था, लिख आपने स्मॉल टी लिख दिया, तो आपके कितने कटेंगे? 0.1 नंबर। ठीक, अब समझ गए होंगे आप लोग। ठीक है, ये हो गया दूसरा। तीसरा, टाइपिंग ऑफ लेटर्स, वर्ड्स, कैरेक्टर्स, सिंबल्स और एनीथिंग अदर देन द कंटेंट्स ऑफ पैसेज एज आस्क्ड इन क्वेश्चन पेपर शैल बी ट्रीटेड एज फुल मिस्टेक। वही चीज़, क्वेश्चन मार्क था, आपने ये लगा दिया, ये लगा दिया, ये लगा दिया, कट गया आपके नंबर। जो लिखा है अगर उसके बदले आपने कुछ भी लिख दिया तो आपके पूरे पूरे एक नंबर कट जाएंगे। ठीक है। अब शैल बी ट्रीटेड एज फुल एरर इसमें लिखा हुआ है, शैल बी ट्रीटेड एज फुल मिस्टेक एरर।
वन मिस्टेक एरर का लिखा है इन्होंने 0.1, फुल मिस्टेक एरर का कितना है, वो एक ही नंबर होगा, जो मैं जितना मैं समझ पा रहा हूँ। ठीक है, अब देखिए वर्ड टाइप, कई लोग कह रहे थे कि सर मेरा पैराग्राफ ख़त्म हो गया, सारी लाइन ख़त्म हो गई, तो अब उसमें कैसे होगा। देखिए आप कैलकुलेशन जानते हैं, 500 वर्ड से एग्जैक्ट 500 वर्ड आने थे, आ रहे हैं आपके 550 के आसपास, 550 वर्ड के आसपास आ रहे हैं। टाइम आपको मिला है 20 मिनट का। ठीक है, अगर 500 वर्ड है, 20 मिनट से अगर आप उन 500 वर्ड को अगर 20 मिनट में टाइप कर लेंगे तो आपकी स्पीड कितनी आएगी, 25 वर्ड पर मिनट। ठीक, अब वर्ड कुछ ज़्यादा हैं, 530 हैं किसी के में, 520 हैं, 530 हैं, 540 हैं, उन्होंने ज़्यादा कर लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, उनकी स्पीड थोड़ी ज़्यादा आ जाएगी, 25 से 30 हो जाएगी। ठीक है, कई लोग करते हैं टाइप, उनका आ रहा है 98%। अब वो कह रहे हैं सर हमने टाइप तो सब किया है तब भी हमारा 98% आ रहा, तो वो इसलिए आ रहा है, कहीं पर दो स्पेस होगा, आपने उसकी जगह एक ही स्पेस दी, कहीं पे फुल स्टॉप लगा होगा आपने नहीं लगाया, कहीं पे कॉमा लगा होगा आपने नहीं लगाया। ठीक है, छोटी सी छोटी। ठीक है, तो वो आपका 98% का मतलब है कि आपने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छोड़ा जरूर है। अगर आपने पूरा एज इट इज़ टाइप कर लिया तो आपका 100% आएगा। और एक बात मैं आपको बता दूं, आपने टाइप किया, आखिरी वर्ड मान लिया था, मान लिया ये लखनऊ आखिरी वर्ड था और उसके बाद था फुल स्टॉप, अब आपने लिखा लखनऊ फुल स्टॉप और स्पेस मारा तो आपका हो गया 100%। आप दो बार स्पेस मार दोगे तो वो हो जाएगा 100.2%, क्योंकि सॉफ्टवेयर वैसा है। कई लोगों को हुआ होगा, जो लोग भी मेरा वीडियो ये देख रहे होंगे वो लोग समझ गए होंगे कि हाँ सही कह रहे हैं महाराज, 100.2 भी कई लोगों को हुआ होगा। ठीक है, क्योंकि हुआ है, मैं तो जानता हूँ ना, क्योंकि कई सारे लोगों से पता चलता रहता है ना, जिनका कम हुआ उनके कुछ कुछ ना कुछ छूटा, लेकिन क्या वो फेल है, 100% नहीं हुआ तो क्या वो फेल है, उसका आंसर है नहीं। क्यों, क्योंकि देखिए एक गलती आपकी है तो कितना कट रहा है 0.1, दो गलती है तो 0.2, तीन गलती, 10 गलती है छोटी मोटी तो आपके कट रहे हैं एक नंबर। टाइपिंग टेस्ट है कितने का, 50 नंबर का। ठीक है, 50 नंबर का आपका टाइपिंग टेस्ट है, 10 गलती पे एक नंबर कट रहा है, तो आपको क्या लगता है कि आपने कितनी गलती कर दी होगी कि आपका 25 नंबर आपको लाने हैं टाइपिंग में, 25 नंबर। ठीक है, अब आप कहेंगे ये सर आपको कहाँ से पता, तो ये देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, कौन पास होगा कौन फेल होगा, दोज दोज ऑब्टेनिंग, आप ये वाला जो मैं बता रहा हूँ ये पढ़िएगा बस, इसके अलावा कुछ नहीं। दोज ऑब्टेनिंग लेस देन 25 रॉ मार्क्स, 25 रॉ मार्क्स क्या हुआ, जब टाइपिंग के आपके कैलकुलेट होगा तो आपकी गलती वलती सब हटा के काट पीट के अगर आपके 25 नंबर भी नहीं आ रहे हैं, अगर 24 आ रहे हैं तो आप सीधे सीधे फेल, तब तो आप तो सीधे सीधे फेल। और हैविंग टाइपिंग स्पीड लेस देन 25 वर्ड पर मिनट, आपने जो पैराग्राफ दिया गया था 500 वर्ड का, अगर आपने 499 वर्ड ही टाइप किए, सही सही 499 वर्ड सही सही टाइप किए हैं, 25 की स्पीड आपकी नहीं आई है, अगर आपकी 24 की स्पीड आई है तो भी आप फेल हैं। ठीक है, और अगर आपने पूरा मैटर टाइप कर दिया, गलतियां ज़्यादा हो गई हैं, तो गलती वलती का जो जो गलती का जो फॉर्मूला ये था, जो ये फॉर्मूला था काटने का कि गलती होगी तो इतना नंबर कटेगा, ये कि एक गलती पे, इस सब कैलकुलेट होने के बाद अगर आपका 25 नंबर नहीं आ रहा है तभी आप डिस्क्वालीफाइड होंगे। दोज ऑब्टेनिंग लेस देन 25 रॉ मार्क्स और हैविंग टाइपिंग स्पीड लेस देन 25 वर्ड्स पर मिनट इन पार्ट 2 विल बी डिक्लेयर्ड एज नॉट क्वालिफाइड एंड रिमेनिंग अदर्स एज क्वालिफाइड। मतलब अगर आपकी 25 से कम स्पीड आई है, आप स्पीड जोड़ लीजिएगा, आपने अगर पूरा पैराग्राफ टाइप कर दिया है दिए गए समय में, 16 17 18 लाइन थी, अगर वो 20 मिनट में टाइप कर दिया है, भले ही आपका 95 आ रहा हो तो भी आप पास हैं। ठीक है, दूसरी बात, अगर आपने उस पैराग्राफ में
कुछ लाइन छोड़ दी, क्योंकि 500 वर्ड से देखा जाएगा, 500 वर्ड अगर आपने 20 मिनट में टाइप किए हैं तो ठीक है। अगर आपने कुछ गलतियां की हैं तो आपके नंबर कटेंगे गलतियों पर। वो नंबर कटने के बाद अगर आपके नंबर 25 आ रहे हैं तो आप क्वालिफाइड हैं। अगर आपके नंबर 24 भी आ गए, 24.9 भी आ गए, तो भी आप डिसक्वालीफाइड हैं, क्योंकि 25 की स्पीड मैंडेटरी है। 25 की टाइपिंग की स्पीड आपकी होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। भले ही आपने पैराग्राफ पूरा टाइप कर दिया हो, गलतियां बहुत ज़्यादा कर दी हैं, तो बैक स्पेस कोई गलती नहीं मानी जाती, बैक स्पेस कोई गलती नहीं होती। गलती सिर्फ वही मानी जाएगी जो आपने गलत शब्द लिखा है। आपने दोस्त को टी ऐसे लिख दिया, ठीक है, तो आपकी ये गलती है, ये गलती, इसमें 0.1 नंबर कट जाएगा आपका, ठीक है। NTA लिखा हुआ है, आपने NTA लिख दिया, तो ये आपकी 2 गलती हो गई, 0.2 कट जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़ है, अब आप समझिए ना, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको 100% वहाँ पे लाना था। वो सिर्फ 100% ये दिखा रहा था कि जो पैराग्राफ ऊपर दिया गया है वो आपने 100% टाइप कर लिया है कि नहीं किया। अगर उसमें एक डॉट भी छोड़ा होगा ना आपने, एक फुल स्टॉप भी छोड़ दिया होगा ना, तो भी आपका 99 ही परसेंट आएगा, 99 पॉइंट कुछ आएगा। और अगर आपने एक एक शब्द टाइप किया है जिसका 100% आ रहा है, वो फुल्ली क्वालिफाइड है, उसको 50 में से 49 नंबर मिलेगा। जिसने 100% टाइप कर लिया है उसको 50 में से 50 भी मिल सकता है, क्योंकि उसने एज इट इज, जो पैराग्राफ आया उसने एज इट इज टाइप कर दिया है। एक शब्द नहीं छोड़ा, एक फुल स्टॉप नहीं छोड़ा, एक कॉमा नहीं छोड़ा, कुछ भी नहीं छोड़ा, ठीक है। हाँ, जो गलती हुई होगी, क्योंकि गलती हाईलाइट तो हो नहीं रही थी, जो गलती हुई होगी उसका एक गलती होगी तो 0.1 कट जाएगा, 2 होगी तो 0.2 कट जाएगा, 10 होगी तो 1 नंबर कट जाएगा, तब भी उसका 25 नंबर तो आ ही जाएगा, क्योंकि 25 गलती तो उसने नहीं कर दी होगी, जो है 50 गलती तो नहीं कर दी होगी, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों। मैं समझता हूँ कि अब आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अभी भी ना क्लियर हो तो वीडियो दोबारा से देख लीजिएगा, और इसके पहले जो टाइपिंग वाला वीडियो बनाया था मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो देख लीजिएगा, वहाँ से आपको और क्लियर हो जाएगा। सभी को शेयर कर दीजिए, जिनका कंप्यूटर सिस्टम का पेपर है और जिनका कल भी एयर होगा उनको भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए कि भैया ऐसे करना है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।